टाइगर टी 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 टी। तू तो गया। हेलो एस्ट्राइक यूनिट 1 2 3। आपको मेरी मदद करनी होगी, ये मेरी नेशनल नींद का सवाल है। मैंने आपको कोऑर्डिनेट्स भेज दिए, उस कोऑर्डिनेट्स पे बम गिरा दीजिए। 3 2 1 फायर। छोड़ के चली गई यार मेरे को। क्या क्या सपने देखे थे, वापिस टैग की एंट्री भरनी पड़ेगी बहन चू। अरे यार तू इतना रोता क्यों है यार? मैं इधर हुआ तेरे लिए, मैं इसलिए घुमाने लेके चल रहा था। मूड मस्त करते हैं यार। अरे एक लड़की की तो क्या हुआ, बहुत सारी लड़कियां हैं तेरे लिए। एक काम करते, गाने सुनते हैं, बस एक से एक गाने, सब मूड मस्त हो जाएगा। ये एक आध गाने आ जाते हैं अभी गलती से क्या? सच कह रहा है दीवाना। अरे 2-3 आ जाते हैं यार, कोई बात नहीं यार। ये मेरी बहन सुनती होगी यार, मैं नहीं सुनता हूँ ये सब गाने यार। अरे नहीं डाले यार ये गाने। शांत हो। रेडियो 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 मत जा। अरे पहले चेंज करता हूँ, पहले चेंज करता हूँ। अरे रुक जा यार, अरे माफ कर दे यार। अरे मैं बंद कर रहा हूँ, ये बंद क्यों नहीं हो रहा है? ये बंद क्यों नहीं हो रहा है? आशु बेटा उठ जा, उठो भी जल्दी कर। मम्मी क्या है यार, सोने दो ना यार। क्या अरे आशु 10 बज गए बेटा। मम्मी मैं नहीं उठूंगा यार। क्या है सुबह सुबह उठा अंडे यार। आशो उठ। जी पापा उठ गया मैं। पापा बोलिए क्या कर सकता हूँ? पाए लागू। आज मैं ऊपर आसमां नीचे। क्या बात है। आज मैं आगे जमाना है पीछे। वाह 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 वाह, मेरा बच्चा कितना सीधा है। नहीं तो आजकल के बच्चे कितने गंदे गंदे गाने गाते हैं, डबल मीनिंग, सेक्स एंड ऑल व्हाट नॉट, वल्गर गाने। बिल्कुल आंटी बिल्कुल। बट मेरा बच्चा पुराने अच्छे गाने गा रहा है। आई एम सो प्राउड ऑफ यू बच्चा। थैंक यू मम्मी, थैंक यू सो मच। चलो बेटा चलती हूँ मैं। ओके आंटी। मेरी माँ कितनी भोली है यार। क्यों? उनको ये बात पता ही नहीं है कि मेरी गर्लफ्रेंड का नाम आसमान है। तो आज मैं ऊपर आसमान नीचे। माँ कसम, जमाना सच में पीछे चला गया है। जमाना आसमान का एक्स बॉयफ्रेंड है और वो गे है और उसे मैं पसंद हूँ। तो आसमान नीचे, मैं ऊपर, जमाना पीछे, थ्रीसम।